नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन वर्ल्ड चैनल में दोस्तों स्वागत है। मैं दीपक कुमार आज लेके आया हूँ जो 3 कफ सिरप के बारे में। इसका जो आपको मैं विस्तार से आज रिव्यू करूँगा, इसको डोज, साइड इफ़ेक्ट्स और इसका जो लेने के लाभ के बारे में। दोस्तों पहला जो हमारा है टस्क्यू LS और एस्कोरिल D+ और एस्कोरिल LS, ये जो 3 कफ सिरप है आपको मैं इसका पूरा जानकारी दूँगा। दोस्तों इन्फॉर्मेशन देने से पहले अभी तक मेरे चैनल का सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि और किसी को लाभ मिल सके। दोस्तों बात करते हैं टस्क्यू LS की। इसका जो MRP दिया गया है 80 रुपये दिया गया है। किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको 70 रुपये से भी मिल सकती है। ये जो सिरप है 100 ml के डब्बे में आता है। इसका जो प्रोडक्शन करती है जो ब्लू क्रॉस जो फार्मास्यूटिकल जो प्राइवेट लिमिटेड इसको जो प्रोडक्शन करती है, जो कि एक बेहतरीन कंपनी है। दोस्तों ये शुगर फ्री फॉर्म में आता है। इसे डायबिटीज़ पेशेंट आराम से ले सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं इसका मुख्य लाभ के बारे में। जो खांसी, दमा, मिर्गा जैसे ये मुख्य लाभ है। दोस्तों इसके अलावा इसके जो अन्य लाभ के बारे में बात करें, COPD, बच्चे में अस्थमा, ऐसे जो बहुत सारी डिजीज में ये जो टस्क्यू LS डॉक्टर लोग प्रेस्क्राइब करते हैं। दोस्तों बात करते हैं इस खांसी के बारे में। जो बलगम वाली खांसी होती है, जो कफ जम जाता है, इसमें डॉक्टर लोग प्रेस्क्राइब करते हैं। ये बहुत ही अच्छा जो सिरप साबित हुआ है। इसके अलावा दोस्तों जो बच्चे में जो खांसी होती है, कभी कभी डॉक्टर लोग इसे प्रेस्क्राइब करती है। मेरी सलाह है कि आप इस टस्क्यू LS को बच्चे से देने से पहले अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर कंसल्ट करें। उसके बाद आप बच्चे को ये टस्क्यू LS दे सकते हैं। अब बात करते हैं अस्थमा के बारे में। दोस्तों अस्थमा क्या है, इसके मैं थोड़ा आपको जानकारी दे देता हूँ। अस्थमा यह दमा फेफड़े के वायुमार्ग की जो इन्फ्लेमेटर बीमारी होती है, जैसे कि सांस लेने में तकलीफ होना और कुछ फिजिकल एक्टिविटी के मुश्किल या असम भी हो सकती है। इसके डोज के बारे में बात करें तो सुबह खाने के बाद जो 5 ml और शाम को खाने के बाद 5 ml ले सकते हैं। इसके अलावा अपने डॉक्टर से परामर्श करके आप 10 ml भी ले सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करें तो जिम चलाना ऐसे जैसे साइड इफ़ेक्ट्स थोड़ी बहुत देखने को मिल सकती है। अब बात करते हैं एस्कोरिल D+ के बारे में। एस्कोरिल D+ दोस्तों देख सकते हैं फॉर ड्राई कफ लिखा है, यानी कि जो सूखी खांसी होती है, इसमें दोस्तों ज़्यादातर जो डॉक्टर लोग प्रेस्क्राइब करती है, ये बहुत ही जो सिरप असर करता है। दोस्तों ये एंटी एलर्जी के भी कम करती है। दोस्तों बात करते हैं इसका मेन प्रॉफिट के बारे में। जो खांसी, सर्दी जुकाम, एलर्जी, गले में दर्द, मुंह की बदबू जो डिजीज में बहुत ही लाभ देती है। दोस्तों ये इसका जो प्राइस दिया गया है 118 रुपया दिया गया है। किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको 110 से भी मिल सकती है। दोस्तों इसका कंपनी के बारे में बात करें, जो गलमर कंपनी से प्रोडक्शन करती है, जो कि बेहतरीन कंपनी है। ये जो एस्कोरिल D+ जो शुगर फ्री में आता है, जो किसी भी डायबिटीज़ पेशेंट आराम से ले सकते हैं। दोस्तों मेरी सलाह कि अगर आपको सूखे खांसी हो रही हो तो इसे आप ज़रूर ले, बहुत ही राहत मिलेगी। दोस्तों बात करते हैं इसका डोज के बारे में। ये सुबह खाने के बाद 10 ml और शाम को खाने के बाद 10 ml ले सकते हैं। बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में। तो जिम चलाना, उल्टी जैसे महसूस होना, ऐसे थोड़े बहुत साइड इफेक्ट देखने को मिलती है, पर दोस्तों ये 99% चांस कम होती है। दोस्तों मैं एक सलाह देना चाहता हूँ, अगर आपको सूखे खांसी हो रही हो तो आप ज़रूर अदरक इस्तेमाल करें, ताकि आपका खांसी को बहुत ही राहत मिल सकती है। दोस्तों बात करते हैं अभी एस्कोरिल LS के बारे में, जो कि बहुत ही जो ज़्यादा बिकने वाले कफ सिरप में गिना जाता है। ये बहुत ही जो जल्दी काम करती है और बहुत ही लाभ देती है। दोस्तों इसे जो गलमर कंपनी प्रोडक्शन करती है, इसके प्राइस के बारे में बात करें, जो इसका 108 रुपया इसका जो प्राइस दिया गया है। ये दोस्तों आपको किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको 90 से 100 रुपये तक मिल सकती है। दोस्तों और एक बात बताना चाहता हूँ आपको, एस्कोरिल LS जूनियर भी आती है, जो बच्चे में बहुत ही जल्दी असर करता है
और बलगम वाली खांसी को कम करती है। दोस्तों एस्कुरिल एलएस जो होती है वो जो बलगम वाली खांसी को कम करती है। जब बलगम वाली खांसी जम जाती है छाती में, इससे निकलने में बहुत ही जो जल्दी काम करती है। ये 100 ml जो डब्बे में आता है, जो कि खाने में बहुत ही जो टेस्टी भी होती है। हालांकि इसमें थोड़ा झिंझनापन महसूस हो सकती है, पर दोस्तों ये बच्चे और बुजुर्ग आराम से ले सकते हैं। अगर आपको बच्चे को देना है तो एस्कुरिल एलएस जूनियर आराम से लेकर दे सकते हैं। दोस्तों इसके डोज के बारे में बात करें, ये 10 ml करके सुबह शाम खाने के बाद आप ले सकते हैं। और इसका साइड इफेक्ट्स के बारे में बात करें, जो जिम में चलाना उल्टी है ना, जैसे कि मैंने पहले आपको बताया, इसका साइड इफेक्ट देखने मिलती है, पर दोस्तों 99% चांस कम होती है। दोस्तों मैं इसी तरह बहुत ही जो अच्छे कंटेंट बनाता हूँ। अगर मेरा वीडियो आपको थोड़ा भी लाभ दिया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जय हिंद, वंदे मातरम।